फ्रोजन शोल्डर, कंधा जाम होना। कंधा जाम होना आज के समय में लगातार ऐसी एक समस्या बनती जा रही है जिससे आम आदमी बहुत ज़्यादा परेशान है। और इस परेशानी का सामना आज के टाइम में हर एक घर में एक ना एक व्यक्ति को ज़रूर करना पड़ रहा है। आखिर क्या रीज़न है, क्या वजह है इस कंधा जाम होने के? कंधा जाम क्यों हो जाता है? किन कारणों की वजह से कंधा जाम होता है? क्या खाने की वजह से कंधा जाम होता है? क्या ना खाने की वजह से कंधा जाम होता है? क्या करने की वजह से कंधा जाम हो रहा है? आखिर कंधा जाम आजकल इतना ज़्यादा क्यों बढ़ता जा रहा है? तो वेलकम दोस्तों इन माय यूट्यूब चैनल। मैं डॉक्टर दीपक। आज हम बात करते हैं कंधा जाम, उसका इलाज, वो क्यों होता है। तो आइए जानते हैं। कंधा जाम जिसे हम अधेसिव कैप्सुलाइटिस भी कहते हैं। कंधे जाम में रोगी इतना ज़्यादा परेशान हो जाता है कि उसका कंधा जो है वो ऊपर की तरफ बिल्कुल नहीं उठ पाता है। वैसे नॉर्मल व्यक्ति का कंधा पूरा ऊपर चला जाता है, लेकिन जो जिसका आदमी का कंधा जाम होता है उसका कंधा ऊपर नहीं उठ पाता है। किसी का इतना जाम होता है तो किसी का इतना, किसी किसी के दोनों कंधे भी जाम होते हैं। तो क्या वजह है, आखिर कंधा क्यों जाम होता है? कंधा जाम बेसिकली अगर हमारे को सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस है तो उस वजह से भी हमारा कंधा जाम होता है। गर्दन से जब जो नसें निकलती हैं, अगर वो कंप्रेस हो किसी भी चीज़ से, उनमें कहीं रुकावट आ रही है ब्लड सर्कुलेशन की, प्रॉपर तरीके से नहीं हो रहा है, गर्दन की आपकी हड्डी बड़ी हुई है, सर्वाइकल है आपको, तो भी कंधे हमारे जाम हो जाते हैं। दूसरी एक वजह आती है, यदि आपको डायबिटीज़ है, अगर आपको शुगर है, तो भी हमारे कंधे जाम होने के पूरे पूरे चांसेस रहते हैं, क्योंकि डायबिटीज़ में हमारी मसल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा वीक पड़ जाती हैं, जिससे हमारा कंधा जाम आसानी से हो जाता है। और एक नहीं, उसमें दोनों कंधे भी जाम हो जाते हैं। वैसे मोस्टली पेशेंट जो आते हैं मेरे पास पर डे के 80 से 90 पेशेंट आते हैं और 2-3 नए पेशेंट रोज के रहते हैं कंधे जाम के। आखिर क्या वजह है, इतनी कंधा जाम क्यों हो रहा है? हर आदमी को तो आजकल शुगर हो रही है। 100 में से 80% लोगों को जो है, 70% लोगों को, 80% लोगों को शुगर नाम की प्रॉब्लम जो है बहुत ज़्यादा पाई जा रही है, जिस वजह से कंधा जाम हो जाता है, मसल्स उसमें कमज़ोर पड़ जाती हैं। थायराइड होता है, थायराइड में भी हमारी मसल्स वीक पड़ती हैं, और हम कुछ काम नहीं करते हैं, अपनी एक्सरसाइज नहीं करते हैं, तो हमारा कंधा जाम हो जाता है। कंधा जाम होने के बाद पेशेंट को बहुत अधिक सूजन और दर्द का सामना करना पड़ता है। दर्द कभी-कभी इतना बढ़ जाता है कि रोगी परेशान हो जाता है, और परेशान होके वो सोचता है कि मैं क्या करूँ? डॉक्टर के पास जाता है, दवाई खाता है, परंतु दवाई से भी उसको कुछ समय का आराम मिलता है, फिर वही हाल हो जाता है। धीरे-धीरे उस दवाई का प्रभाव भी कम पड़ने लग जाता है, और फिर हाई पावर के स्टेरॉइड्स वगैरह लगवाता है, उसका भी असर धीरे-धीरे खत्म होने लग जाता है। लेकिन कंधे जाम का दर्द जो है वो सही नहीं हो पाता है। कंधे जाम होने पे सबसे अच्छा उसका इलाज जो है वो केवल और केवल फिजियोथेरेपी है। तीसरा कारण आता है कंधा जाम होने का, यदि आपको कहीं इंजरी हुई हो, कहीं आपको चोट लगी हो, और उसके वजह से भी आपका कंधा बड़े आसानी से जाम हो जाता है। कंधा जाम अगर हमारा एक्सीडेंट हो गया, मसल्स हमारी खिंच गई, कोई स्ट्रेन आ गया शोल्डर में, आप सपोज़ करें ट्रेन में जा रहे हैं, बस में जा रहे हैं, तो जाते हुए रास्ते में जो है बस एकदम से रुकी, जब रुकी तो आप उतरे, उसमें से उतरने पे जब वो एकदम से अचानक चल गई, तो आपका हाथ जो है वो हैंडल पे पकड़ा रहा, और आपका कंधा जो है वो खिंच गया हल्का-सा, और आपका कंधा में दर्द हो गया। धीरे-धीरे आप उस दर्द पे ध्यान नहीं देते, उसको इग्नोर करते हैं, और उसी इग्नोर होने की लापरवाही की वजह से जो है आप उसमें में जब वो जाम होने लगता है तो उसकी मेडिसिन्स खाते हैं। जब मेडिसिन्स खाते हैं तो वो पेन तो कुछ समय साइलेंट कर देती हैं, लेकिन आप गलती क्या करते हैं, आप जो है उसकी कुछ भी एक्टिविटी नहीं करते हैं। जब एक्टिविटी नहीं करेंगे तो वो धीरे-धीरे वो फ्रीज़ होता चला जाता है, और कंधा हमारा जो है बिल्कुल भी नहीं उठ पाता है, और फिर वो फ्रोजन शोल्डर बन जाता है, जिसे हम अधेसिव कैप्सुलाइटिस भी कहते हैं। तो कंधे जाम की कुछ एक्सरसाइजेज आज मैं आपको बताता हूँ इसमें। इन एक्सरसाइज करने की वजह से आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। एक वजह आती है कंधे जाम होने की, हम लगातार एक करवट सोते रहते हैं, तो भी उस करवट पे सोने की वजह से हमारा कंधा धीरे धीरे वो जाम होने लग जाता है दोस्तों। तो लगातार हमें एक करवट से भी नहीं सोना चाहिए।
अगर हम एक करवट से सोएंगे तो वो हमारा जाम होने लग जाएगा। तो आइए बात करते हैं हम एक्सरसाइज की। किसी भी एक्सरसाइज को करने से पहले हमें अपनी कंधे की थोड़ी सी सिकाई ज़रूर करनी चाहिए। थोड़ा सा वार्म बैग वगैरह लगा लीजिएगा, हॉट वाटर सेक लगा लीजिएगा। उससे आपको ये मसल जो हैं उसकी सूजन और दर्द थोड़ा सा कम हो जाएगा, थोड़ा वो रिलैक्स में आ जाएंगी। उसके बाद एक्सरसाइज में आपको इतना दर्द नहीं होगा जितना बिना सिकाई करे आपको दर्द ऐसे ही बना हुआ है। तो आइए एक्सरसाइज शुरू करते हैं। हम आराम से लेट जाएंगे और अपने दोनों हाथों की, मान लीजिए आपका लेफ्ट वाला कंधा जाम है, तो अपने दोनों हाथों की उंगली इस तरह से चलाएंगे। और इसमें कोई दिक्कत नहीं है तो केवल लेफ्ट की ही चलाएं। फिर उसके बाद हल्का सा, ये वार्म अप बता रहा हूँ मैं आपको, हल्का सा इस तरह से हाथ को चलाना है। कोई भी एक्सरसाइज करने से पहले हल्का सा वार्म अप होना भी बहुत ज़रूरी है। अब आपको, क्योंकि एक हाथ आपके उठ नहीं पाएगा, एक हाथ में आपके काफ़ी दर्द है, तो आपको क्या करना है, दोनों हाथ को इस तरह से पकड़ना है और धीरे धीरे आपको अपने हाथ को ऊपर लेके जाना है। जितना भी आपका ऊपर जाए, मान लीजिए आपका इतना जा रहा है तो इतना ही रखें और फिर वापस लाएं, फिर इस तरह से लाएं, फिर आप वापस लाएं। और जिसका ज़्यादा जा सकता है वो ज़्यादा भी लेके जाए इस तरह से, और फिर वापस लाए, इस तरह से लेके जाना है। हल्का सा होल्ड करना है, जितनी देर आप होल्ड कर सकें, 2-3 सेकंड, 5 सेकंड, फिर वापस ले आए धीरे धीरे। आराम आराम से आपको लेकर आना है बिना किसी जोर जबरदस्ती के। इस एक्सरसाइज को आपको 10 से 15 बार, शुरुआत में तो आपको 5 से 7 बार ही करनी होगी, क्योंकि आपके काफ़ी पेनफुल रहने वाला है शोल्डर। इस तरह से आपको अपने शोल्डर को मूवमेंट देना है धीरे धीरे। जैसे जैसे आपका शोल्डर बेटर होता जाएगा, आपका हाथ आगे बढ़ता जाएगा। इस तरह से आपको करना है। दूसरी एक्सरसाइज आपको मैं बताता हूँ। अगर आपसे एक चीज़ मैं आपको और बताता हूँ, इसमें कई पेशेंट ऐसे आते हैं कि उनसे कोहनी भी नीचे रखी नहीं जाती है, तो उन्हें क्या करना है, तो उसमें आपको एक पिलो को अपनी एल्बो के नीचे यहाँ पे रख लेना है। इससे उनको कोहनी नीचे रखने में पेन नहीं होगा और एक्सरसाइज भी आपकी आराम से हो जाएगी। रात को सोते वक्त भी आप इस तकिए को कोहनी के नीचे इस तरीके से रख सकते हैं। हाथ को चाहे आप इस तरह से रख लें तो भी आपको आराम रहेगा, और इस तरह से अगर रख रहे हैं तो भी आपको आराम रहेगा। कंधा जाम में सीधा हाथ रखने पे इस तरह से हमें काफ़ी पेन होता है, लेकिन हम इस तरह से अगर हाथ को ऊपर उठा के रखेंगे तो आपको काफ़ी रिलैक्स मिलेगा। इसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज हम आपको बताते हैं। आपको क्या करना है, आपको अपने हाथ को इस तरह से रख के और अपनी कोहनी को नीचे की तरफ प्रेस करना है। गद्दे पे नीचे की तरफ प्रेस करें, फिर ढीला छोड़ें, प्रेस करें, फिर ढीला छोड़ें, प्रेस करें, फिर ढीला छोड़ें, प्रेस करें, फिर ढीला छोड़ें। ये मैं आपको 5-6 बार खुद करके दिखा रहा हूँ। इसके बाद आपको ये 10 to 15 टाइम्स रिपीटेशन में करना है। इसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज जो आपसे सेल्फ हो सकती हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। हाथ को इस तरह से नीचे लाना है, फिर ऊपर लेके आना है। नीचे इस तरह से लाना है, फिर ऊपर लाना है। नीचे इस तरह से जितना इजीली जा सकता हो उतना लेके जाएं, फिर आराम से ऊपर रखना है। इसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज आपको मैं बताता हूँ। अगर आपका हाथ इजीली सिर के पीछे इस तरह से जा सके तो लेके जाएं और इस तरह से आगे लाएं, लूज छोड़ें, आगे लाएं, लूज छोड़ें, ऐसे ही आगे की तरफ लाएं, फिर लूज छोड़ें, आगे लाएं इस तरह से, फिर लूज छोड़ें। जिन पेशेंट से इजीली हो सकता हो जो एक्सरसाइज इसमें से वो करनी है, हर एक से ये एक्सरसाइज नहीं हो पाती हैं, ये इस तरह से करनी है। इसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज आपको मैं बताता हूँ। ये एक्सरसाइज मैं आपको ऐसी एक्सरसाइज बता रहा हूँ जो आपको आसानी से हो सके और कोई परेशानी ना आए। नेक्स्ट एक्सरसाइज में आपको अपने एक कंधा को ऊपर उठाना है इस तरह से, फिर वापस लाना है, फिर दूसरा कंधा उठाना है, फिर वापस लाना है।
फिर इस तरह से उठाना है, फिर वापस लाना है। ये इस एक्सरसाइज को भी आपको 15 to 20 टाइम्स करना है। ये ऐसे ही शोल्डर को आगे की तरफ राउंड शेप में घुमाना है। ये दोनों से कर सकते हैं, दोनों से करें इस तरह से। 3 4 5 इसी तरह से बैकवर्ड 1 2 3 4 5। ये आपको मैंने तो 5 टाइम्स करके दिखाया है, 10 to 15 जितना भी आपको इजीली आराम से हो सके उतना करना है। इसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज जो है वो आपको पिलो अपने बगल में इस तरह से लगा के और दूसरा हाथ से इस तरह पकड़ के और प्रेस करना है, ढीला छोड़ना है, प्रेस करना है इसे, ढीला छोड़ना है, प्रेस करना है इसे, फिर ढीला छोड़ना है, फिर इसे प्रेस करना है, फिर ढीला छोड़ना है, फिर से इसे प्रेस करना है, फिर ढीला छोड़ना है। इस तरह से इस एक्सरसाइज को करना है। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज जो है मैं आपको बताता हूँ। इसके बाद आपको अपने हाथ को वॉल पे इस तरह से रखना है और धीरे धीरे इस तरह से उंगलियों को चला के आगे की तरफ बढ़ना है, जितना इजीली जा सकता हो, और वापस लेके आना है। इस तरह से जाना है आपको और आगे बढ़ते जाना है जितना जा सकते हो। धीरे धीरे एक दिन वो आएगा कि आपकी बगल इस तरह से टच होने लगेगी। फिर वापस लेके आए, इस तरह से लेके जाएं, फिर वापस लाएं। इस एक्सरसाइज को भी आपको 10 to 15 टाइम्स करना है। एक पोज तो हमारा ये हो गया, दूसरा पोज आपको इस तरह से, इस हाथ से मैं दिखा देता हूँ, इस तरह से सीधा खड़े होके और हाथ को ऊपर लेके जाना है और वापस आना है। जितना इजीली जा सकता हो उतना ले जाएं, जरूरी नहीं कि आप ऊपर लेके जाएं। अगर इतना भी आ रहा है तो आप लेके जाएं फिर वापस लाएं। एक दिन ऐसा आएगा कि आपका ऊपर तक जाएगा, धीरे धीरे प्रैक्टिस करने के अनुसार। इसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज आपको अपने बेड पे इस तरह से लेके जाना है, फिर वापस लाना है। इस तरह से हाथ को अपने आगे लेके जाना है जितना भी इजी जा सके, फिर वापस आना है, फिर लेके जाना है, फिर वापस लाना है, फिर लेके जाना है। इस एक्सरसाइज को भी आपको 10 to 15 टाइम्स करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस तरह से नीचे झुक करके अपने हाथ को इस तरह से गोल गोल घुमाना है, फॉरवर्डिंग और बैकवर्डिंग। ये दोनों तरफ से आपको इस तरह से कंधे को घुमाना है। तो दोस्तों ये कुछ एक्सरसाइजेस इतनी आसान है जो आपको घर बैठे कंधा जाम के खोलने के लिए है। फ्रोजन शोल्डर हो जाने पे आपको ये एक्सरसाइजेस घर बैठे करनी है। अगर फिर भी कोई पेशेंट ऐसा है जिसको इस एक्सरसाइज के करने के बाद भी आराम नहीं आ रहा है, तो वो अपने नज़दीकी फिजियोथेरेपी सेंटर पे जाके अपनी फिजियोथेरेपी करवाए। थोड़ा सा समय कंधा जाम खुलने में लगता जरूर है दोस्तों, लेकिन कंधा जाम 100% खुल जाता है। यह कोई ऐसी भारी समस्या नहीं है। अगर आप फिजियोथेरेपी सेंटर पे जाके इसकी फिजियोथेरेपी कराते हैं तो ये एक बहुत ही आसान तरीके से आपका कंधा खोल देती है। फिजियोथेरेपी इस रोग के लिए रामबाण इलाज है दोस्तों। तो कैसा लगा आपको मेरा आज का वीडियो? शेयर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। अगर किसी व्यक्ति को कंधा जाम है तो उस व्यक्ति को यह वीडियो शेयर जरूर करें, और अगर आपको भी ये प्रॉब्लम है तो सेव करके अपने पास रखें और ये सारी एक्सरसाइज देखते हुए और अपना खुद इस एक्सरसाइज को रिपीट करें, रोज करें, दिन में 2 बार करें। इस एक्सरसाइज को करने से आपका कंधा महीना 2 महीने में बिल्कुल 100% खुल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।